दुनिया में आपका सबसे सच्चा साथी ना माता पिता हैं, ना भाई बहन, ना पत्नी और ना ही आपके बच्चे। आपका सबसे सच्चा साथी आपका अपना शरीर है। जिस दिन शरीर ने साथ छोड़ दिया उस दिन लोग धीरे धीरे आपसे मुंह मोड़ने लगते हैं। जब तक आप स्वस्थ हैं आपके पास हजारों समस्याएं होंगी, लेकिन जिस दिन आप गंभीर रूप से बीमार पड़ जाएंगे उस दिन आपके पास सिर्फ एक ही समस्या बचेगी, किसी भी तरह ठीक हो जाऊं। इसलिए अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। जिम्मेदारियां तो ऐसे ही चलती रहेंगी,